अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, वेलकम करता हूं आपको बिग मशीन चैनल में। और आज एक नई वीडियो के साथ हाज़िर हुआ हूं। तो देखिए, आज फिर लोडिंग का काम है। गाड़ी लोड कर रहा है ये एक्सवेटर हुंडई 220। तो देखें ये लोडिंग कैसी हो रही है और काम कैसा चल रहा है। ये गाड़ी पीछे आ रही है, ये लगाएगा इधर। वो हॉर्न लगा रहा है, थोड़ी और पीछे, थोड़ी और पीछे। लो, गाड़ी अब परफेक्ट लग चुकी है। तो अब लोडिंग स्टार्ट है।
तो दोस्तों गाड़ी लोड हो गया है, वो जा रही है। तो कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी प्लीज़। और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।